हो गया आ गया फौरी चाह के लाया वीवर्स नु भी खा। हाँ जी तमाम भाईओ अस्सलाम वालेकुम, की हाल है? ठीक हो? आज जनाब असं थोड़े वास्ते घूगी दे शिकार कबूतर दे शिकार वास्ते आए हैं। आज वीडियो एंड तक तुसां वेखनी। आज बड़े ही बेहतरीन कमाल दे शाट हैं, फ्लाइंग शाट हैं ते इंशाअल्लाह ताला जनाब तुसी फुल इंजॉय करसो। सानू दुआवां याद रखना, साडा चैनल सबसक्राइब करना, लाइक करना, बेल आइकन दा बटन दबा देना ते हम थोड़ी जी सपोर्ट कीती करो, परेशान नहीं होना। ते व्यू बड़ा अच्छा है, मौसम भी बड़ा अच्छा है और इंशाअल्लाह आज बड़ा ही बेहतरीन जनाब जो साड़ी गेम रहा। तो आओ है जनाब एक कबूतर आ रहा है थोड़ी वीडियो के दरम्यान के अंदर ही तुम देख सकते हो, काफ़ी मिकदार च इत्थे शिकार है। आओ जनाब चलो लैट्स गो। वीवर जी जगह ते असीं बैठे हैं ना, इत्थे घुगी दियां फ्लाइटां बहुत ज़्यादा लगदियां ने। इत्थों जनाब वो 21 दुकारी 5 6 7 8 10 घुगियां जड़ियां ना गुजरदियां रहदियां। असीं जनाब थानू आज जनाब शाट भी खावांगे बड़े ही बेहतरीन। अज जनाब असीं जिहड़ा ना राह माल के बह गए हाँ ते जिवें हुण थानू जनाब जिहड़ा ना असीं लाइव शाट भी खावांगे बड़े बेहतरीन करके। हुण जिवें कोई फ्लाइंग शाट फटो नहीं यार उच्ची। ओ गुड, वेरी गुड तेरी शॉट। गुड है कबूतर है 7 नंबर। हाँ जनाब राउंड कबूतर ही घूगी आई घूगी वड्डी घूगी आई है। हाँ जी चल या मोड़ भी बस घूगी लभ गई है। थोड़ी पहुँचाया सो मिठे नु जिंदा है बिल्कुल। हाँ मिठा शर्टां इत्थे बड़ियां लगनियां फ्लाइंग ना, बड़ा माल है। बेलियों ओए ओए उड़ गई नहीं, उड़ गया नहीं, उड़ गई डार उड़े वे खोर के बैठियां। ये बस गूफियां दा चल मिठा सोटो। गुड एक दो आई दो ठहर गया। हो गया आ गया फौरी चाह के लाया वीवर्स नु भी खा। बड़ा शॉट मारे, बेहतरीन शॉट लभ गए दोवें हैं। ये बाहर लिया घूगिया नहीं बाहर लिया। दो पीस जनाब मिल गए सानू। चल नहीं ला और नेक्स्ट अगे जाने सानू मजीद भी खाने कि होर की रहा है। आओ साढ़े नाल बिलियों और वेख लो घूगी बहुत ज्यादा घूगी वधी इत्थे। तो लगना कला कला फ्लाइंग शॉट ही है क्योंकि नेड़े नहीं आउण दिंदी। हुण वेखण भरी पई है। वेख लो इत्थे असीं नेड़े जाइए तो जनाब पहले ही उड़ जांदियां इस वास्ते। हाँ जी वीवर्स मैं जाना, मैं कोशिश करदा अटैक करन दी। उम्मीद है कि सानू जिहड़ा ना कोई शॉट अच्छा जिहा मिल गया सी ते मैं मुड़ जाना वेखने की हुंदा है। ओ इस बन्ने दे नाल सामने जनाब बैठियां ने ते वीडियो वेखदे रहो तुसीं।
चस चाहो तो मैं जाना। ਹੁਣ ਉਸ ਕਿੱਕਰੀ ਜਿਹੀ ਤੇ ਜਾਊ ਤਾਂ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਬੇਲੀਆਂ ਵੇਖੋ ਜੇ ਨੇੜੇ ਲੱਗਣ ਦੀ ਦੋਸਤ ਇਹ ਇੱਕ ਸ਼ਾਟ ਨਾਲ 5-7 ਪੱਕੀਆਂ। ਇਹ ਸ਼ਾਟ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਨੇੜੇ ਵਗ ਜਾਸੀ। ਚਲੋ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਕਿੱਕਰੀ ਤੋਂ ਬੇਲੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਮਿੱਠੇ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਕਬੂਤਰ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਹੋ ਜਾਸੀ ਕਾਮਯਾਬ। ਕਾਫੀ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਗੁੱਡ ਮਿੱਠਾ ਗੁੱਡ। ਤੇ ਸ਼ਾਟ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਬੈਠਣਾ। ਓਏ ਹੋਏ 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 ਮਿਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ। ਕਬੂਤਰ ਇੱਕ ਡਹਿ ਗਿਆ। ਉਹ ਲੱਭ ਲੈਂਦਾ ਮਿੱਠਾ ਹੁਣ। 3 ਸ਼ਾਟ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੀ ਮਿੱਠਿਆ। ਇਹਨੂੰ ਹਲਾਲ ਕਰ ਗੁੱਡ ਯਾਰ। ਤੇਰੀਆਂ ਛੱਟਾਂ ਵੀਵਰਸ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਛੱਟਾਂ ਬੜੀਆਂ ਪਸੰਦ ਹੈ। क्या बेहतरीन शॉट मार लगे मिठा मार भाई। वेरी गुड है वेरी गुड। तेरिया शॉटां मिठिया फ्लाइंग शॉट दा तू मास्टर है। इधर गुगी वेखो जी। वेखो जनाब गुगी डारां दी डारां वधियां बनदी पई। आहा वेरी गुड। आहा तेरिया शॉटां तेरी फ्लाइंग शॉट मिस कोई नहीं होंदी। ਇੱਥੇ ਕਿਦਾਂ ਪਈ ਆਈ ਆ। ਚਾਉਸ ਮਿਲ ਗਈ।